को विश्वास नहीं। कफ सिरप उपरे बहुत बड़ सन्देह एथिरे मिसिछि विषाक्त रसायन डीईजी एवं डीईजी हेउछि जेउथरे तयारी हुए रंग प्लास्टिक एवं ब्रेक ऑयल। ठीक शुणिचंदी ब्रेक ऑयल। ए कफ सिरप पई ए कफ सिरप पीकरी 9 जन शिशुंकर मृत्यु अभियोग होइछि एवं शिशु को कफ सिरप न देबाकू केंद्र सरकार ए परामर्श देइछंती कि 5 वर्ष पर्यंत शिशु को कफ सिरप न देबाकू कहा जाइछि एवं एई एडवाइजरी मध्य जारी करा जाइछि एवं तमिलनाडु समान कफ सिरप नमूना जांच को मिलवा तथ्य तमिलनाडु फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन जांच करिथिला एवं मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा एवं राजस्थान में अनेक शिशु मृत होइचंती एवं तमिलनाडु नमूना जांच पर ये तथ्य सामना करछि। अति सांघातिक तथ्य रही कि कफ सिरप उपरे भरोसा उठी जाइछि जो काश हेले ठंडा हेले छुआ मान को दिया जाए से कफ सिरप उपरे बड़ संदेह सृष्टि होइछि एवं कारण से कफ सिरप रे मिसुछि विषाक्त रसायन पदार्थ जहाकू कि डीईजी कहा जाउछि एवं से डीईजी हेउछि जेउथरे रंग तयारी हुए प्लास्टिक तयारी हुए एवं ब्रेक ऑयल गाड़ी रे पड़िबा ब्रेक ऑयल तयारी हुए। चित्र आपण देखि पारथुए ये डीईजी सब मिसुछि कफ सिरप रे जोटा कि आम शिशु माने पिउछन एवं पीबारे बड़ कथा होइछि 9 जन शिशुंकर मृत्यु होइतो अभियोग होइछि। तो ये तमिलनाडु केस किंतु पूरा देश ऊपर ये परामर्श एडवाइजरी जारी करा जाइछि कि 5 वर्ष पर्यंत शिशु को कफ सिरप न देबाकू एडवाइजरी जारी करा जाइछि एवं तमिलनाडु समान कफ सिरप नमूना जांच रो तथ्य मिलिथिला एवं तमिलनाडु फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन जो रही तार जो जांच करा जाइथिला सेथुरु ये बड़ तथ्य सामना को आछि जो भाव में मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा राजस्थान में भी अनेक शिशु का मृत्यु होइछि। तो तमिलनाडु ये चित्र आपण देखि पाथु जो कफ सिरप गुडी को आम छोट छोट छुआ को दिया जाई थाए सेमानकर जो कफ सिरप तयारी होउछि से कफ सिरप रे डीईजी मिसुछि जहा कि रंग तयारी हुए प्लास्टिक तयारी हुए एवं ब्रेक ऑयल भलिया पदार्थ तयारी हेबार जो आम कहबा इंग्रेडिएंट्स मिसी थाए ताहा मध्य कफ सिरप रे मिसुछि। तो ठंडा ज्वर तो अलग कथा ताकर ठंडा ज्वर पारे छोट छोट शिशु माने मृत्युवरण करुछन जोटा कि बड़ कथा होउछि ए जगह एवं ये तथ्य सामना को आसिया पर तमिलनाडु रे जांच पर तथ्य सामना को आछि। तो कफ सिरप को विश्वास नहीं बोली कहा जाउछि एवं बड़ एडवाइजरी जारी करछि सेंट्रल गवर्नमेंट तरफ रु एवं ये जो डीईजी रही से डीईजी मिसुछि जहा को पीकी 9 जनकर एवं मृत्यु होइछि। अधिक आलोचना पे आम सहित वरिष्ठ सहयोगी विक्रम कश्यप परिजा जोड़ी होइछन। विक्रम कौन रही पूरा घटना देखंतु ए जो घटना जेतबेले घटिला याकु नेकि सारा देश रे हइचई हिची एवं ए हइचई एइथिपई हिची जे मध्य प्रदेश रे 9 जन पिला प्राण हरैबा राजस्थान में 2 जन पिला प्राण हरैबा एवं या परे से जो सैंपल बा से कंपनी रो मेडिसिन को तमिलनाडु रे बंद करा जिबा ये गोटे बहुत बड़ घटना थिला एवं या परे जेतबेले मध्य प्रदेश रो छिंदवाड़ा घटना को लेकरी मध्य प्रदेश रो राजनीति बा मध्य प्रदेश रो विभिन्न प्रकार परिस्थिति अशांत होबाक लागिला सरकार या विरोध रे गोटे जांच रो निर्देश देले एवं जेतबेले मध्य प्रदेश रो ड्रग्स कंट्रोलर अथॉरिटी जेतबेले यार जांच कले सेतबेले से जो नमूना संग्रह करते ता भितर 3टा नमूना रो परीक्षा सरला परे जणा पड़ा जे एथिरे किछि नाही किंतु साइमल्टेनियसली मध्य प्रदेश रो जो संपृक्त संस्था तमिलनाडु जो एफडीए रही संस्था बा फूड एंड ड्रग्स अथॉरिटी रही तांको अनुरोध कले जे सेमाने किभली भाव में यही कंपनी रो मेडिसिन को जांच करंतु एवं जेतबेले जांच हला जना पड़िला जे एथिरे डीईजी नामक जो पदार्थ रही ताहा आवश्यक मात्रा ठारू अधिक रही एवं पाखापाखि 48% रु अधिक रही 48.6% जोटा कि अति डेंजरस एवं ये डीईजीटा कौन मुझे कहवाई चाहूँगी ये हूँ डाई एथिलीन ग्लिसरीन बा जहाँ को आम कहूचे जे जो डाई एथिलीन ग्लिसरीन बोली जहाँ को कहूचे यार व्यवहार आमर जो पेंट बा रंग जो थाए बा प्लास्टिक तैयारी किंबा आपणकर यही प्रकार जिनिस तैयारी रे व्यवहार होता है तेणु यार गोटे निर्दिष्ट मात्रा रे अति स्वल्प परिमाण रे मेडिसिन रे यूज अच्छी अनुमति अच्छी किंतु तार परिमाण जितेबाला अधिक हो जाए ताहा पिला मानक लगी घातक होता है से जितेबाला एते परिमाणर अधिक मात्रा रे डीईजी थिबा जना पड़ा से कफ सिरप रे संपृक्त जेते स्टॉक थिला ताको सब जबत कर दिया जायछि आ मेडिसिन कंपनी को लाइसेंस बातिल कर दैछि तेणु ये गोटे बड़ धरणर गोटे घटना जहाँ को लेकर बर्तमान सारा देशर होइछि कारण छोट पिला साधारणतः टिके काश कि ठंडा हेले माँ माने दुकान रू किणिकी कफ सिरप टे दे था एपाई डाक्तर पाखु जाई न
एवं ये कफ सिरप केवल छोट पिला नुहे पिला ठारू बड़ पर्यंत समस्त व्यवहार करती बर्तमान या द्वारा एभली विषाक्त परिमाण मिलबारु कफ सिरप रे विक्रम समस्त एबे जो बर्तमान माने आतंकित। दर्शक माने देखुछन आपण बड़ कथा होचन कि छोटरू बड़ जाय कफ सिरप को व्यवहार करथांती किंतु एबे ओडिसा रे जो दर्शक हमको एबे देखुछन ओडिसा रे याकू नै कि बा एमती सप्लाई ओडिसा रे होची कि बा गवर्नमेंट तरफ ओडिसा रे मध्ये किछि एडवाइजरी जारी करा जायछि कि बा किछि टनाघना करा जाउछि कि जांच करा जाउछि कि देखो एटा केवल ओडिशा नुहे सारा देश में वर्तमान केंद्र सरकार जो स्वास्थ्य मंत्रालय रही गतकाली से गोटे एडवाइजरी जारी करछंती एवं एथिरे स्पष्ट भाव में कहुई जे 2 वर्षर तलकू जेते शिशु रहिले तांको कौनसी प्रकार कफ सिरप दियंतु नाही एवं द्वितीय कथा कहते जे 5 वर्षर कम बयसर शिशु को जदि कौनसी कफ सिरप देउछंती आपण सतर्कतार सहित दियंतु एवं ए संपर्क में डाक्तर प्रेस्क्रिप्शन सहित बहुत जांच पड़ताल करबा परे ही आवश्यक निहाती आवश्यक थिले दियंतु नहले दियंतु नाही तेणु मोटामोटी भाव में सारा देश पर ये नियम लागू रही प्रश्न थिला कि एई कफ सिरप ओडिसा को सप्लाई हेछि कि एई जो देखो ये जो ब्रांड रो कंपनी रो जो कफ सिरप रही ये ओडिशा मार्केट रे हुए तो मिल थाई पारे से नै कि वर्तमान कोनोसी तथ्य अवेलेबल नाही किंतु जो तमिलनाडु जोठी ए कंपनी रे कफ सिरप प्रस्तुत कर दउथिला बा जहा स्टॉक थिला ताकू वर्तमान जब्त कर दिया जायछि किंतु जो गुडी को पूर्वरु सप्लाई हो जायछि से ओडिशा को आस्ते पारे से पश्चिम बंग को आस्ते पारे मध्य प्रदेश को आस्ते पारे राजस्थान को आस्ते पारे दिल्ली को आस्ते पारे पूरा भारत को आस्ते पारे तेणु निहाती भाव में यही जो संपृक्त कंपनी